मेरा नाम है हिमानी एंड वेलकम बैक टू माय चैनल द मॉम बिस। सो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बाल गुट्टी के बारे में। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि बाल गुट्टी और जन्म गुट्टी, जो जिसको जन्म गुट्टी भी बोलते हैं, वो कैसे बनाई जाती है और क्यों उसे हम यूज़ करते हैं, क्या उसको बच्चों को देना सही होता है या नहीं, और उसके क्या फ़ायदे हैं। सो इस बारे में ये वीडियो। बाल गुट्टी और जन्म गुट्टी एक्चुअल में आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बनाई जाती है, जो बहुत सारे प्रकार की होती है, लाइक 10-12 आपके पास जितनी अवेलेबल होती है। कभी कभी हम उतनी भी यूज करते। जड़ी बूटियों में जितने भी बेनिफिट्स होते हैं वो हमारे बेबी को मिलते हैं। इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा अगर आप जानना चाहते हैं कि ये गुट्टी कैसे बनाई जाती है। एंड लेट्स स्टार्ट। ये सब वो आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ हैं जिसे हम यूज़ करते हैं शानवी के गुट्टी बनाने के लिए। अभी आगे आपको इसके यूजेस भी दिखेंगे कि ये क्यों काम आते हैं, किस लिए काम आते हैं। एक्चुअल में ये बेबी के हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है, इसीलिए हम इसे बेबीज़ को देते हैं विद मदर्स मिल्क। बट ऑब्वियसली रोज़ नहीं, बट हफ्ते में एटलीस्ट 3 दिन, या स्पेशली जब बेबीज़ को ऐसा लगे कि कोल्ड है या ठंडा हो गया है मौसम, तो स्पेशली देते हैं इसे। बाल गुट्टी और जन्म गुट्टी की जो भी आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं वो ऐसे डब्बे में भी मिलती है दुकानों में, जो आयुर्वेदिक दुकानें होती हैं, और अलग से भी आप ले सकते हैं। ये है मदर्स मिल्क। ये मिल्क को एक्सप्रेस करके इसी में जो भी हम इंग्रेडिएंट्स रहेंगे, जो गुट्टी बनाएंगे, वो इसी में बेबी को देंगे। और ये है चंदन में ये हम रगड़ के जो भी हर्ब्स रगड़ेंगे वो चंदन के ऊपर ही रगड़ेंगे। ये अभी मम्मी दूध में मिला के सब हर्ब्स चंदन पे रगड़ रही है थोड़ा थोड़ा। जो ऐसे ड्राई फ्रूट्स है जैसे बादाम हुआ, खारिक हुआ, अखरोट हुआ, ये सब थोड़ा ज़्यादा मतलब थोड़े 3-4 बार रगड़ते हैं। लेकिन बाकी जो चीज़ें हैं, जो बाकी आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं, वो 1 या 2 बार ही हल्का सा रगड़ते हैं, क्योंकि वो एकदम ज़्यादा अमाउंट में नहीं दे सकते हैं बेबीज़ को। वो ज़्यादा अमाउंट में देना भी नहीं चाहिए एक्चुअल में, बहुत कम, क्योंकि हम लोग बहुत सारी जड़ी बूटियाँ मिला रहे हैं ना। ये गुट्टी पीने से बेबी हेल्दी होता है। हेल्दी एज इन मोटा या चब्बी होना या वज़न बढ़ना नहीं होता है। हेल्दी मतलब होता है फ्री फ्रॉम डिजीजेस, कोई बीमारियाँ ना होना, उसको हेल्दी बोला जाता है। ये जितने भी इंग्रेडिएंट्स हम इसमें यूज़ कर रहे हैं वो ऑब्वियसली हम पूरा नहीं डाल रहे हैं, तो ये सब हम फेंक तो नहीं सकते। इसीलिए ये बाद में जितना भी हम रगड़ रहे हैं उसके बाद उसको थोड़ा हल्का सा धो के उसको फिर से टिश्यू से थोड़ा सा साफ़ करके सुखा के हम लोग वापस से डब्बे में पैक कर देते हैं और नेक्स्ट टाइम भी वही यूज़ करते हैं।
ये है अजवाइन का पाउडर, बिकॉज़ अजवाइन को पीसना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है इसमें, क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत बारीक होता है। इसीलिए हमने उसको ऑलरेडी क्रश करके उसका पाउडर बना चुके थे, ताकि हम जब भी हमें गुट्टी के लिए उसकी ज़रूरत पड़े तो उसमें डायरेक्टली मिला के हम दे सकते हैं। अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब टू माय चैनल द मॉम बेस। बोलो बाबू, बोलो बोलो, मम्मा के चैनल को सब्सक्राइब करो, बोलो। ओ नहीं, करो करो करो, नहीं तो शानू गुस्सा करेगी। बोलो बोलो, शानू गुस्सा करेगी। चलो बाय बाय बाबू, बाय बोलो, बाय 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 बोलो, बाय। ओ